हेलो गाइस, इट्स माई गिफ्टी। इफ़ यू आर गोइंग इन लद्दाख, आप इन 3 बातों का ज़रूर ध्यान रखिए। पहला, आप लद्दाख पहुंचने के बाद 1 दिन का रेस्ट ज़रूर लीजिए एक्लेमेटाइज़ होने के लिए, क्योंकि आपको माउंटेन सिकनेस ना हो। एंड देन सेकंड थिंग इज़, प्लीज़ कैरी योर क्लोथ्स, क्योंकि वहाँ पर कभी भी सर्दी, कभी भी गर्मी, कभी भी स्नो पड़ जाता है। उसी अकॉर्डिंग आप अपने कपड़े रखिए। और तीसरी बात, प्लीज़ कैरी योर पोस्टपेड सिम, क्योंकि आप लद्दाख पहुंचने के बाद आपका सिम वर्क नहीं करेगा और कहीं जगह नेटवर्क का इशू है, तो आप कैरी कीजिए एंड फॉलो फॉर मोर। थैंक यू।